Facciamo così. Oh, Prendiamo succo di mango. ये फ्रिज का दरवाजा कैसे खुल रहा है? Questo è automatico. तो ऑटोमेटिक खुलता है। Lo metto qua. टूटा भज्जा ओ ईशा क्या कह रही है? ईशा क्या कह रही है? टूटा भज्जा नहीं ऐसे खोलते Ho preso il succo di नया mango. लेना फिर ऐसे खोलते हैं ऐसे ही टूटा भज्जा टूटा भज्जा। Adesso ancora chiudo. जब मामा ने गिरा दिया था ना मामा ने सारा टमाटर गिरा दिया था Questo porta è automatico, capito? Guardate qua. Così. माशाल्लाह, दरवाजा ऐसे हम अब उतारते हैं और ऐसे हम लगा देते हैं। Guardate. देखिए, È automatico. ये ऑटोमेटिको, ऑटोमेटिको, va bene।